एक वक्त था जब ऑफिस की असली पहचान होती थी टाइपराइटर की टक-टक आवाज। हर डॉक्यूमेंट एक एक की प्रेस से बनता था और जरा सी गलती का मतलब पूरा पेज दोबारा टाइप करना। सोचिए काम कितना स्लो, टीडियस और पेशेंस वाला होगा उस दौर में। लेकिन फिर दाखिल हुए पर्सनल कंप्यूटर्स और यहां से शुरू हुआ असली डिजिटल रेवोल्यूशन। वर्ड प्रोसेसर्स, स्प्रेडशीट्स और प्रिंटर्स ने ऑफिसेस को एक नई जान दे दी। एडिटिंग सेकंड्स में, सेविंग एक क्लिक पर और प्रिंटिंग इंस्टेंट। प्रोडक्टिविटी को जैसे टर्बो इंजन लग गया हो। 1990s और 2000s ने लाए सबसे बड़ा ट्विस्ट, इंटरनेट और ईमेल। लेटर्स और फैक्स ऑलमोस्ट खत्म। अब ऑफिस एक शहर या एक बिल्डिंग तक लिमिटेड नहीं रहे, बल्कि पूरी दुनिया बन गई एक सिंगल नेटवर्क। एक सिंपल ईमेल ने दुनिया को इंस्टेंट कनेक्ट कर दिया। और फिर शुरू हुआ एक और नया चैप्टर, क्लाउड टूल्स और रिमोट वर्क। गूगल डॉक्स, जूम, माइक्रोसॉफ्ट टीम्स जैसे टूल्स ने कोलैबोरेशन का मतलब ही बदल दिया। अब एक ही डॉक्यूमेंट पर दुनिया के अलग अलग कोने में बैठे लोग एक साथ काम करते थे, रियल टाइम में। और रिमोट वर्क एक पूरी नई लाइफस्टाइल बन गया। और अब हम जी रहे हैं सबसे जबरदस्त दौर, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। एआई असिस्टेंट्स जो ईमेल्स लिख देते हैं, रिपोर्ट समराइज कर देते हैं और मीटिंग्स का एनालिसिस भी बना देते हैं। सोचिए, ऑफिस अब सिर्फ एक जगह नहीं रहा, बल्कि एक इंटेलिजेंट डिजिटल हब बन चुका है। टाइपराइटर से लेकर एआई तक का सफर ये सिर्फ टेक्नोलॉजी का एवोल्यूशन नहीं, बल्कि इंसान की क्रिएटिविटी और इमेजिनेशन का सबसे बड़ा सबूत है। और दोस्तों, ये तो सिर्फ शुरुआत है। फ्यूचर में ऑफिसेज और किस लेवल तक इवॉल्व करेंगे? क्या हम एक दिन सिर्फ एआई को वर्कर्स के साथ काम करेंगे, या फिर हॉलोग्राम और वर्चुअल रियलिटी के ऑफिसेज में बैठकर मीटिंग्स होंगी? आपको क्या लगता है? कमेंट्स में जरूर शेयर करें। और अगर आपको ये एंगेजिंग जर्नी पसंद आई हो तो चैनल वसीम स्मार्ट टेक 2.0 को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि यहां मिलेगा आपको टेक हिस्ट्री, डिजिटल फ्यूचर और एआई की दुनिया का सबसे एंगेजिंग सफर।